एक पल में बदल गया है सब कुछ, तुम जो मिल गए। मेरे पास भी तुम्हारे लिए कुछ है। मुझे तुम्हें पहले ही दे देना चाहिए था, लेकिन मैं डर रही थी, और अब मुझे बिल्कुल डर नहीं लग रहा है। तुम समझ रहे हो ना? हाँ, थोड़ा थोड़ा। बीत गए दिन अकेले भटकते, बीत गए साल अपनी ही दुनिया में, बीत गए पल आंखें बंद करके, दूर कहीं था मैं। अब वो है यहाँ मेरे सामने,